अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम काम करेंगे टोयोटा रिवो 2020 मॉडल है ये। और इसका जो मसला है वो है लॉन्ग क्रिंकिंग का। ये गाड़ी सेल्फ तो ले रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। तो इसका क्या मसला है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो हमने इसको स्कैनर लगाया है, स्कैनर लगा के चेक किया है। इसका जो एरर था, जो कोड था, वो था क्रिंक वाले सेंसर का। तो क्रिंक वाला सेंसर कहाँ लगा होता है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो कैसे चेंज करना है क्रिंक वाला सेंसर। सबसे पहले हमने इसका गियर खोलना है। गियर खोलने के बाद इसकी क्लच प्लेट, फ्लाई व्हील दोनों खोलेंगे। उसके पीछे इसका क्रिंक वाला सेंसर लगा होता है। तो इस सेंसर को हम चेंज करेंगे, इस सेंसर को रिप्लेस करेंगे। उसके बाद गाड़ी को फिट करेंगे। फिट करने के बाद गाड़ी को जैसे हम स्टार्ट करेंगे ये स्टार्ट हो जाएगी। 2020 मॉडल टोयोटा रिवो है। 2GD इंजन है इसमें, 2.4 लीटर। तो इसका जो मसला था वो था क्रिंक वाले सेंसर का। ये सेंसर हम चेंज करेंगे, रिप्लेस करेंगे। उसके बाद हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, ये गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। बाज़ दफ़ा ये होता है इसकी वायरिंग का मसला होता है, और वायरिंग हमने इसकी चेक की है, वायरिंग इसकी ठीक है। स्कैनर से हमने इसको चेक किया है, स्कैनर से ये जो क्रिंक वाला सेंसर है इसकी वैल्यू नहीं आ रही थी। तो इसको हम चेंज करेंगे। अब गाड़ी को करेंगे स्टार्ट।